तो मीशो से लेकर आ गई हूँ एक और प्रोडक्ट। जैसे कि आपको पता है मैं सारे होम डेकोर के ही रिव्यू दे रही हूँ इस टाइम पे, तो ये भी एक होम डेकोर है। तो चलिए इसको ओपन करके दिखाती हूँ कि इसके अंदर क्या है। ये एक मेडिटेशन के लिए अच्छा माना जाता है। तो येस, इसके अंदर है एक बुद्धा स्टैचू, जो कि आपको सिर्फ मात्र 100 रुपीज़ के अंदर मीशो से मिल जाएगा। फिनिशिंग आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा अच्छी है, बहुत अच्छे हैं ये। और आपको इनको अपने घर में ज़रूर रखना चाहिए। कमेंट में पीपीए लिंक टाइप कर दीजिएगा, मैं आपको इसका लिंक दे दूँगी। ऐसी वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बाय बाय।